दोस्तों क्या आपके इंस्टाग्राम में भी रील्स वीडियो की आवाज़ नहीं आ रही। जैसे कि दोस्तों आप इंस्टाग्राम पर कोई भी रील्स वीडियो देख रहे हो और आपकी उन रील्स की जो है आवाज़ नहीं आ रही, या बीच बीच में कई की रील्स की जो है आवाज़ आ जाती है और कई रील्स की जो है आवाज़ नहीं आती। दोस्तों अगर आपके साथ भी कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो रही है इंस्टाग्राम पर, तो दोस्तों इस वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहना, क्योंकि आज मैं आपकी इस वीडियो में 2 ट्रिक बताऊंगा। अगर आपकी पहली ट्रिक वर्क नहीं करती तो आपने सेकंड ट्रिक अप्लाई करनी है। मैं आपको 100% गारंटी देता हूं कि अगर आप सेकंड वाली ट्रिक अप्लाई करोगे तो उससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ही सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहली ट्रिक मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने अपनी फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। जैसे कि ये मेरा वीवो का फ़ोन है तो मेरे फ़ोन में जो है मोर सेटिंग का ऑप्शन है, तो आपने यहाँ पर करना है क्लिक। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपने अपने फ़ोन में जो है वो एप्लीकेशन वाला ऑप्शन जो है वो ढूंढ लेना है। आपके फ़ोन में कहीं भी हो सकता है, अपना वहाँ पर जाकर जो है वो इसे ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसे ओपन कर लोगे उसके बाद में दोस्तों आपने करना है इसे ऑल पर। जैसे ही आप ऑल पर करोगे उसके बाद में दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। जो भी आपके फ़ोन में जो है वो एप्लीकेशन डाउनलोड होगी वो आपको यहाँ पर जो है दिखा दी जाएगी। आपने दोस्तों करना क्या है, आपने यहाँ पर जो है इंस्टाग्राम को ढूंढना है। जैसे कि मेरे को यहाँ पर इंस्टाग्राम मिल गया है तो मैं यहाँ पर करूँगा क्लिक। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा परमिशन का, तो आपने परमिशन वाले ऑप्शन पर करना है क्लिक। परमिशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपने यहाँ पर चेक करना है कि ये मेरी सारी सेटिंग जो है वो ऑन है। अगर दोस्तों इनमें से कोई भी सेटिंग जो है वो आपकी ऑफ हुई तो आपने उसे जो है वो ऑन कर लेना है। ये करने के बाद में दोस्तों आपने बैक जाना है। बैक जाने के बाद में दोस्तों आपने प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में आपने यहाँ पर सर्च करना है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम सर्च करने के बाद में दोस्तों अगर आपका इंस्टाग्राम जो है वो अपडेट के लिए आया है तो आपने अपने इंस्टाग्राम जो है वो अपडेट कर देना है। दोस्तों अगर ये सब करने के बाद में भी आपकी प्रॉब्लम जो है वो सोल्व नहीं हो रही तो आपने करना क्या है, आपने जो है वो अपने इंस्टाग्राम को जो है वो अनइंस्टॉल कर देना है। आपने अपने इंस्टाग्राम को जो है वो डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद में आपने अपने इंस्टाग्राम को जो है वो फिर से प्ले स्टोर पर से डाउनलोड करना है। जैसे ही दोस्तों आप फिर से अपने इंस्टाग्राम को जो है वो डिलीट करके फिर से डाउनलोड करोगे तो दोस्तों आपके इंस्टाग्राम में जो भी प्रॉब्लम आ रही होगी वो प्रॉब्लम जो है वो दोस्तों दूर हो जाएगी। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो आज मैं आपको इस वीडियो में देना चाहता था। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो से कुछ नॉलेज मिली होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो से कुछ नॉलेज मिली हो तो दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए हमेशा ही ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।